अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तनवीर अहमद। आज की वीडियो में हम समझेंगे कि वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल किस तरह काम करती है। क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने आपको वेपर कंप्रेशन साइकिल के बारे में एक्सप्लेन किया था। और सबसे पहले हम वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल और वेपर कंप्रेशन साइकिल में क्या डिफरेंस है उसको समझते हैं। वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल और वेपर कंप्रेशन में दो डिफरेंस है। कौन कौन से डिफरेंस है? यहाँ पर वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल में कंप्रेसर की जगह पे एब्जॉर्बर, पंप और जनरेटर ये यूज होते हैं। और इसमें दूसरा ये डिफरेंस है कि रेफ्रिजरेंट की जगह पे यहाँ पर रेफ्रिजरेंट के साथ एडिशनल एक एब्जॉर्बेंट लिक्विड यूज होता है। तो रेफ्रिजरेंट और एब्जॉर्बेंट दो लिक्विड यूज होते हैं। बेसिक ये दो डिफरेंस है वेपर एब्जॉर्प्शन और वेपर कंप्रेशन साइकिल में। अब हम समझते हैं कि वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल किस तरह काम करती है। मगर उस साइकिल को एक्सप्लेन करने से पहले कुछ चंद इम्पॉर्टेंट चीजें वो मैं आपको बताना चाहूंगा। उसके बाद वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल को मैं एक्सप्लेन करूंगा। वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल एक क्लोज लूप होता है। क्लोज लूप के अंदर जो रेफ्रिजरेंट और एब्जॉर्बेंट वो सर्कुलेट करते हैं। ये जो वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल है वो तीन बेसिक प्रिंसिपल पे रिलाई करती है। कौन से तीन बेसिक प्रिंसिपल होते हैं इसके? एक तो अगर इसको हम हीट करते हैं तो वो वेपराइज हो जाती है या बॉयल होती है। रेफ्रिजरेंट को अगर हम कूल करते हैं तो वो कंडेंस हो जाता है। और दूसरा इसका प्रिंसिपल ये है कि जो रेफ्रिजरेंट है उसका प्रेशर को हम रिड्यूस करते हैं, लो करते हैं, जिसे हम वैक्यूम प्रेशर बोलते हैं। इसका ये फायदा होता है तो लो प्रेशर या रिड्यूस करते हैं तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी रिड्यूस हो जाता है। और तीसरा बेसिक प्रिंसिपल ये है, इसको हार्ड टेम्परेचर या हार्ड बॉडी टू कोल्ड बॉडी ट्रांसफर होगा। हीट ट्रांसफर होगी हार्ड से कोल्ड में या हार्ड सरफेस से कोल्ड सरफेस में हीट ट्रांसफर होगी। ये तीन प्रिंसिपल या तीन बेसिक उसूलों पर ये रेफ्रिजरेशन की एब्जॉर्प्शन साइकिल काम कर रही होती है। और इस साइकिल में जो एब्जॉर्प्शन का कूलिंग का प्रोसेस जो होता है वो डिपेंड करता है थर्मोकेमिकल कंप्रेसर पे। थर्मोकेमिकल कंप्रेसर इस वजह से इसको बोलते हैं कि जो अंदर रेफ्रिजरेंट और एब्जॉर्बेंट यूज होते हैं और इसके जो प्रोसेस में जो वर्क होता है, जो कंप्रेशन होती है, इस वजह से इसको थर्मोकेमिकल कंप्रेशन कहा जाता है। और इसमें जो रेफ्रिजरेंट यूज होता है और दूसरा एब्जॉर्बेंट यूज होता है। वैसे एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल में दो होते हैं। एक में लिथियम ब्रोमाइड और वाटर यूज होता है और लिथियम ब्रोमाइड एज एब्जॉर्बेंट यूज होता है और वाटर एज रेफ्रिजरेंट यूज होता है। और दूसरा इस एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल में जो सिस्टम होता है उसमें अमोनिया एज रेफ्रिजरेंट यूज होता है और वाटर एज एब्जॉर्बेंट यूज होता है। तो जो आज की ये वीडियो में इसमें मैं लिथियम ब्रोमाइड और वाटर की एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें लिथियम ब्रोमाइड एब्जॉर्बेंट यूज होगा और वाटर एज रेफ्रिजरेंट यूज होगा। लिथियम ब्रोमाइड और वाटर की आपस में एफिनिटी या ताल्लुक या मिलाप बहुत अच्छा होता है। क्योंकि जब भी इसको वाटर को हीट किया जाएगा बॉयल हो जाता है वेपर में, और जब इसको कूल किया जाता है तो वो कंडेंस हो जाता है। तो इसकी बहुत अच्छी एफिनिटी की वजह से वैक्यूम किया जाता है और प्रेशर इसका डाउन किया जाता है। जैसे इसमें प्रेशर 6 मिलीमीटर ऑफ मरकरी दिया जाता है। उससे ये फायदा होता है कि पानी का जो रेफ्रिजरेंट का जो बॉइलिंग टेम्परेचर भी 6 मिलीमीटर ऑफ मरकरी पे 3.7 डिग्री सेल्सियस होता है। तो इससे ज़्यादा इफेक्टिव ये सिस्टम होता है और कूलिंग इससे बहुत बेहतर होती है। और ये जो सिस्टम है वो हीट एनर्जी पे चलता है। हीट एनर्जी हीट सोर्स दिया जाता है और इसमें बहुत अच्छी एफिनिटी की वजह से अगर इसको हीट थोड़ी देते हैं तो वो बॉयल हो जाता है और उसको अगर कूल किया जाए तो वो कंडेंस हो जाता है, लिक्विड फॉर्म में हो जाता है। तो ये जो सारा सिस्टम ड्राइव करता है वो हीट सोर्स पे होता है। और ये सिस्टम वहाँ लगाया जाता है जहाँ पर आप समझते हैं वेस्ट एनर्जी है, उसको यूटिलाइज करना है। जहाँ आप समझते हैं तो इलेक्ट्रिक सोर्स आपके पास बहुत महंगा है और आपके पास नेचुरल गैस बहुत सस्ती है या स्टीम सस्ती है या हॉट वाटर आपके पास फ्री है, तो इस तरह पे ये एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल यूज होती है। तो ये एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल पाकिस्तान में ज्यादा यूज होती है क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी एज कम्पेयर टू दूसरे एनर्जी सोर्स से महंगी है। नेचुरल गैस इलेक्ट्रिसिटी से सस्ता है, इस वजह से यहाँ पर यूज होता है। यहाँ मुख्तलिफ इंडस्ट्रियों में पावर जनरेशन सिस्टम लगा होता है, उसकी जो हीट वेस्ट है हीट है उसको यूटिलाइज करके स्टीम हासिल करते हैं या हॉट वाटर हासिल करते हैं, या कोई अगर फर्नेस ऑयल भी यूज होता है तो वो सस्ता है। बहरहाल ये जो एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल का जो एब्जॉर्प्शन चिलर है वहाँ पर यूज होते हैं जहाँ पर आपको
जो एनर्जी सोर्स, हीटिंग सोर्स सस्ता है एज कम्पेयर टू इलेक्ट्रिसिटी, वहाँ पर ये एब्जॉर्प्शन चिलर यूज होते हैं। तो आइए अभी समझते हैं कि ये जो साइकिल है इसकी किस तरह वर्क करती है, कौन कौन से पार्ट किस तरह काम करता है, उसका क्या फंक्शन है, इसको हम समझें। सबसे पहले हम एवापोरेटर से शुरू करते हैं। एवापोरेटर में एक्सपेंशन वाल से जो एवापोरेटर में रेफ्रिजरेंट दाखिल होता है उसका वो ऑलरेडी पहले ही ठंडा होता है, कूल होता है, और उसका जो प्रेशर है लो होता है, प्रेशर रिड्यूस होता है, तो वो लिक्विड और वेपर में फॉर्म में होता है, तो उसका टेम्परेचर भी कम होता है और प्रेशर भी कम होता है। इस वजह से यहाँ पर कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होता है। तो जो रेफ्रिजरेंट एवापोरेटर के अंदर है, रेफ्रिजरेंट जो यहाँ पर है वो वाटर है, तो वो रेफ्रिजरेंट एवापोरेटर के अंदर है, तो उसका टेम्परेचर ऑलरेडी डाउन है। अगर इसमें एवापोरेटर में देखें तो ये एवापोरेटर है और इसमें जो रेफ्रिजरेंट है तो उसका टेम्परेचर डाउन है। उसमें हीट एक्सचेंज जो हीट सोर्स है वो जो चिल वाटर का है, जो HU से आ रहा है, HU से हीट सोर्स है। सपोज कर रहे हैं HU से जो पानी आ रहा है तो उसका टेम्परेचर 12 डिग्री सेल्सियस है और बाहर जो निकल रहा है पानी वो 6 डिग्री सेल्सियस हो रहा है। तो HU को सप्लाई वाटर 6 डिग्री सेल्सियस हो रहा है और HU से जो वापस आ रहा है एवापोरेटर में जो पानी जा रहा है जिसे हम चिल वाटर बोल रहे हैं उसका 12 डिग्री सेल्सियस है, और 12 से 6 डिग्री सेल्सियस हो गया। इसका मतलब है उसने अपनी हीट ही दी। एवापोरेटर में जो रेफ्रिजरेंट उसका टेम्परेचर डाउन था, उसका टेम्परेचर कम था, तो हीट सोर्स की वजह से जो रेफ्रिजरेंट है वो क्या हो जाएगी, तो वो बॉयल हो जाएगी। इस वजह से बॉयल होती है हीट सोर्स की वजह से। जो वाटर है जो रेफ्रिजरेंट है उससे रिज़ल्ट ये होता है कि रेफ्रिजरेंट वो बॉयल हो जाता है, क्योंकि जो वाटर 12 डिग्री सेल्सियस था या 13 डिग्री सेल्सियस था वो कन्वर्ट 6 में हो रहा है। इसका मतलब उसने हीट दी। तो ये बॉयल क्यों हो जाता है, क्योंकि इसमें सिस्टम में हम वेपर एब्जॉर्प्शन जो ये साइकिल है ये वैक्यूम करते हैं और इसका प्रेशर एटमॉस्फेयर से कम रखते हैं। वो एटमॉस्फेयर से प्रेशर कम होगा, उसका जैसे एटमॉस्फेयर का प्रेशर होता है तो उसको टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी बॉयल होता है। तो यहाँ पर 6 मिलीमीटर ऑफ मर्करी प्रेशर हम देते हैं। 6 मिलीमीटर ऑफ मर्करी में जो पानी का बॉइलिंग जो टेम्परेचर होता है वो 3.7 डिग्री सेल्सियस होता है। तो इसको वैक्यूम करने की वजह से ये फ़ायदा होता है, बॉइलिंग कम टेम्परेचर पे हो जाता है। इसका मतलब है आप हीट सोर्स कम देंगे और उससे चीज़ को किसी को हीट करना है तो वो फ़ौरन हो जाएगी और जल्दी हो जाएगी। तो यहाँ पर एवापोरेटर से जो निकलेगी रेफ्रिजरेंट, हीट सोर्स की वजह से जो रेफ्रिजरेंट है वो बॉयल हो जाती है या वेपर में कन्वर्ट हो जाती है, और उसके बाद जो वेपर कंप्रेशन साइकिल वाला जो प्रोसेस है एवापोरेटर के डिस्चार्ज वही सेम ही प्रोसेस हो रहा है। और उसके बाद जो रेफ्रिजरेंट एब्जॉर्बर में काम इस तरह करती है जैसे कंप्रेसर का सक्शन वाला काम करता है। कंप्रेसर सक्शन क्या करता है, एवापोरेटर से वेपर को सक कर रहा होता है। इसी तरह एब्जॉर्बर वेपर्स जो रेफ्रिजरेंट है उसको एब्जॉर्ब करता है, जज़ब कर देता है। एब्जॉर्बर और लिथियम ब्रोमाइड ये आपस में यहाँ पर मिल जाते हैं, क्योंकि एवापोरेटर से वेपर आ रहे हैं वो लिथियम ब्रोमाइड में मिल जाते हैं, क्योंकि इसमें बहुत एक अच्छी एफिनिटी होती है, आपस में मिलाप होता है, एक दूसरे में जज़ब हो जाते हैं और मिक्स हो जाते हैं। यहाँ पर देखें जो ये एवापोरेटर है, एवापोरेटर से जो हीट सोर्स की वजह से रेफ्रिजरेंट वेपर्स में हो गई और वेपर्स जो है एब्जॉर्बर में जा रहा है, एब्जॉर्बर ने रेफ्रिजरेंट को जज़ब कर दिया। यहाँ पर जो लिथियम ब्रोमाइड और वाटर आपस में मिक्स हैं और लिक्विड फॉर्म में, और ये वीक सॉल्यूशन है, यहाँ पर आपस में डाइल्यूट हैं, तो डाइल्यूट हैं। और इसके बाद ये एब्जॉर्बर के बाद फिर ये आगे पंप क्या कर रहा होता है कि तो पंप वो काम कर रहा होता है एज अ कंप्रेसर का, जो वेपर कंप्रेशन साइकिल में यूज़ हो रहा है। कंप्रेसर क्या कर रहा है, किसी भी लिक्विड को ये कंप्रेस करता है, जो रेफ्रिजरेंट है उसको पुश करता है, और जो लिक्विड और रेफ्रिजरेंट जो मिक्सचर है, जहाँ रेफ्रिजरेंट और एब्जॉर्बेंट जो मिक्सर है उसको ऊपर सप्लाई करता है, और सप्लाई इस वजह से करता है जैसे इसका हाई प्रेशर बने जिस सिस्टम का। यहाँ पर देखें जो ये एब्जॉर्बर है इसमें क्या है कि ये जो लिक्विड और रेफ्रिजरेंट है आपस में ये एब्जॉर्ब हुए हुए मिले हुए और डाइल्यूट सॉल्यूशन या वीक सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन पंप क्या कर रहा है और ऊपर जनरेटर में सप्लाई कर रहा है। ऊपर जनरेटर में किस तरह सप्लाई कर रहा है कि ये जो दोनों का आपस में मिक्सचर है तो वो वीक सॉल्यूशन है, या इसको डाइल्यूट सॉल्यूशन बोलेंगे। जब हीट एक्सचेंजर से क्रॉस होकर जनरेटर में जा रहा है,
हीट एक्सचेंजर से क्रॉस होकर जनरेटर में इस वजह से जा रहा है, जो हीट एक्सचेंजर के बाद जो जनरेटर है उससे जो स्ट्रांग सॉल्यूशन आ रहा है वाटर या रेफ्रिजरेंट और एब्जॉर्बेंट का, ये दो जो आपस में नज़र आ रहे हैं ये वाटर और एब्जॉर्बेंट है। तो इनका जो मिक्सचर नीचे आ रहा है तो इसका टेम्परेचर ज़्यादा है, तो हीट ये ट्रांसफ़र कर रहा है, इसकी मदद से इसको ये प्री हीट जो रेफ्रिजरेंट और एब्जॉर्बेंट ये दोनों मिलकर जा रहे हैं जनरेटर में, वो प्रीट होंगे, उसका टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा। यहाँ पर टेम्परेचर कुछ कम होगा, यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होगा, इस वजह से इसने हीट ट्रांसफ़र इसकी तरफ कर दी। तो ये जैसे जनरेटर में आएगा रेफ्रिजरेंट और लिक्विड का वीक सॉल्यूशन है, जनरेटर में आएगा। जनरेटर क्या कर रहा होता है, वो कंप्रेसर की तरह काम करता है। कंप्रेसर क्या कर रहा होता है, वो कंप्रेशन की वजह से हाई प्रेशर और टेम्परेचर इंक्रीज होता है। यहाँ भी ये जो हीट सोर्स है, हीट सोर्स हम इसको लिथियम ब्रोमाइड और वाटर को देंगे, और यहाँ पर वैक्यूम भी होता है, तो इसको कम हीट सोर्स देंगे तो उसका जो रेफ्रिजरेंट है, जो वाटर है, वो वेपर्स में हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा। तो उस लो सोर्स की वजह से जो रेफ्रिजरेंट है तो वेपर फॉर्म में होकर फिर आगे कंडेंसर में जाएंगे, तो उस रेफ्रिजरेंट का जो प्रेशर और टेम्परेचर दोनों ज़्यादा होंगे। और यहाँ पर क्या है, जो वीक सॉल्यूशन आया था जनरेटर में हीट सोर्स की वजह से, रेफ्रिजरेंट जो वेपर फॉर्म में हो गई वो कंडेंसर में जाएगी, रेफ्रिजरेंट और एब्जॉर्बेंट जो आपस में लिक्विड फॉर्म में है तो वो नीचे फिर ये एब्जॉर्बर में जाएंगे। तो ये साइकिल जो वीक सॉल्यूशन और स्ट्रांग सॉल्यूशन जो होता है तो ये इसमें चलती रहती है। स्ट्रांग सॉल्यूशन मैंने कंसनट्रेट सॉल्यूशन, ये आपस में दोनों मिल गए हीट सोर्स की वजह से, मगर लिक्विड फॉर्म में। जो वेपर फॉर्म में रेफ्रिजरेंट है वो ऊपर जाएगी। तो ये वीक सॉल्यूशन जो ये एब्जॉर्बर पंप ऊपर जनरेटर में देगा, और ये स्ट्रांग सॉल्यूशन या कंसनट्रेट सॉल्यूशन एब्जॉर्बर में आएगा। यहाँ पर जो कूलिंग टावर से पानी आ रहा है वो एब्जॉर्बर में से क्रॉस होकर जो कंडेंसर में जा रहा है। तो ये पानी क्या कर रहा है, तो इसका टेम्परेचर जो रेफ्रिजरेंट है, या यहाँ से एवापोरेटर से जो रेफ्रिजरेंट वेपर्स में थे उसको टेम्परेचर को रिड्यूस करता है, तो जैसे वो कंडेंस हो जाए, जैसे इसमें एब्जॉर्ब होने की कैपेसिटी इंक्रीज हो जाए, वेपर्स कंडेंस हो जाए और ये इसके साथ एब्जॉर्बेंट के साथ वो एब्जॉर्ब हो जाए। इस वजह से कूलिंग वाटर का पानी जो टेम्परेचर एटमॉस्फेयर तक डाउन है वो इससे क्रॉस होकर फिर कंडेंसर में जा रहा होता है। तो यहाँ पर जो जनरेटर में वेपर्स थे वो हाई प्रेशर और टेम्परेचर के कंप्रेसर की तरह इसमें कंप्रेस हो गए, और उसका टेम्परेचर और प्रेशर इंक्रीज़ हो गया। तो वो जनरेटर के बाद वो कहाँ जाएंगे, कंडेंसर में जाएंगे। जो रेफ्रिजरेंट जो जनरेटर के बाद कंडेंसर में जाएगा और उसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों इंक्रीज होंगे। जनरेटर से वेपर्स फॉर्म में जो रेफ्रिजरेंट वो लीव करेगा या इससे निकलेगा, वहाँ पे हीट ट्रांसफ़र होगी और लो टेम्परेचर हीट ट्रांसफ़र होती है। और ये जो कूलिंग वाटर है, पानी है जो कूलिंग टावर का इसका है, तो वो क्या कर रहा है, तो जो हाई प्रेशर और टेम्परेचर जो वाटर रेफ्रिजरेंट है तो उसका हाई प्रेशर को मेंटेन ही होता है और इसका टेम्परेचर को रिड्यूस करता है और रेफ्रिजरेंट को कंडेंस करता है, लिक्विड फॉर्म में कर देता है। जैसे वो लिक्विड फॉर्म में हो जाएगी रेफ्रिजरेंट, तो फिर वो आगे एक्सपेंशन वाल की तरफ जाएगी। तो एक्सपेंशन डिवाइस से लिक्विड रेफ्रिजरेंट जैसे फ्लो होगा तो उसमें क्या होगा, क्योंकि एक्सपेंशन डिवाइस क्या करती है, प्रेशर को ड्रॉप कर देती है। पहले जो जनरेटर ने प्रेशर और टेम्परेचर इंक्रीज़ किया, कंडेंसर में क्या है तो प्रेशर वो इंक्रीज हुआ है, टेम्परेचर इसका रिड्यूस हो गया और लिक्विड फॉर्म में या कंडेंस हो गया। रेफ्रिजरेंट वेपर में था वो लिक्विड फॉर्म में हो गया। और ये हाई प्रेशर से जो एक्सपेंशन वाल से रेफ्रिजरेंट क्रॉस होगा तो उसका प्रेशर हाई था, वो फ़ौरन प्रेशर ड्रॉप हो जाएगा, लो हो जाएगा। तो लो प्रेशर होने की वजह से वो कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, वो एवापोरेटर में दाखिल होगा। जैसे एवापोरेटर में दाखिल होगा तो वो मॉइस्चर जो लिक्विड और वेपर रेफ्रिजरेंट का था तो वो जो हाई प्रेशर लो प्रेशर में कन्वर्ट हो गया, उसने कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस कर दिया। जो चिल वाटर के हाई टेम्परेचर की वजह से कुछ वेपर में होगा, जो लिक्विड में होगा तो वो ये जो रेफ्रिजरेंट पंप है वो लिक्विड रेफ्रिजरेंट को इसमें सर्कुलेट करवाएगा। ये जो चिल वाटर का कॉइल है उसके ऊपर रेफ्रिजरेंट को शावर करेगा जो लिक्विड फॉर्म में, ये यहाँ पर साइकिल चलती रहेगी। और जो रेफ्रिजरेंट है वो वेपर फॉर्म में होगा तो वो फिर एब्जॉर्प्शन साइकिल में जाएगा। तो इस तरह से ये साइकिल रिपीट होती रहती है। मगर यहाँ पर एक चीज़ नोट करनी है, जो लिथियम ब्रोमाइड और H2 है, लिथियम ब्रोमाइड एब्जॉर्बेंट और H2O जो है रेफ्रिजरेंट है, ये चिलर के अंदर ही रहते हैं
और इनका जो ये कूलिंग वाटर है और ये चिल्ड वाटर है, इनसे कोई ताल्लुक नहीं होता है। वो चिलर की पार्ट होते हैं, वो चिलर के अंदर सर्कुलेट होते हैं। जो ये चिल्ड वाटर है, जो रेफ्रिजरेंट H2 है, उसके साथ कूलिंग हीट ट्रांसफ़र होती है और पानी का टेम्परेचर जो ज़्यादा था उसको रिड्यूस करता है और ये चिल्ड वाटर फिर H2 को चला जाता है। और ये जो कूलिंग वाटर है, ये कूलिंग टावर से पानी होता है और कूलिंग टावर से ये एटमॉस्फेयर टेम्परेचर पानी को रिड्यूस कर रहा होता है। तो एटमॉस्फेयर टेम्परेचर वाला पानी फिर पहले एब्जॉर्बर में आता है, एब्जॉर्बर के बाद फिर ये कंडेंसर में आता है और कंडेंसर के बाद ये फिर कूलिंग टावर में जाता है। एटमॉस्फेयर एम्बिएंट टेम्परेचर तक पानी को रिड्यूस करता है। ये रेफ्रिजरेशन साइकिल इस तरह वर्क करती है। दोस्तों, उम्मीद है कि ये रेफ्रिजरेशन साइकिल की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर मेरे बताने में कोई मिस्टेक हुई हो तो वो भी मुझे बता दीजिएगा, जैसे मैं अपनी गलती को इम्प्रूव करूँ। इसके साथ तनवीर अहमद को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।